हेलो, अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियो बनाते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, मैं कविता आज मैं आपके लिए बनाऊंगी काढ़ा जो कि कोरोना वायरस को दूर करेगा। 2 कप काढ़ा बनाने के लिए कितना पानी डालना है और कितनी मात्रा में सामान डालना है वो मैं आपको बताऊंगी। हम अपने काढ़े में डालेंगे गिलोय। अगर आपके आसपास आसानी से गिलोय मिल जाते हैं जो कि ताज़े हैं तो आप उसकी एक डंडी उसमें तोड़ के डाल सकते हैं। ताज़े गिलोय आपको नहीं मिलते हैं तो आप पंसारी से ला सकते हैं और उसको भी उस काढ़े में डाल सकते हैं। तो चलो चलते हैं किचन में और बनाते हैं हम काढ़ा। थोड़े से गिलोय लेंगे। हमने यहाँ पे सूखे गिलोय लिए हैं जो कि पंसारी से मिल जाते हैं। अगर आपके घर के पास ताज़े गिलोय मिलते हैं तो आप एक पूरी डंडी गिलोय ले सकते हैं। 2 तुलसी के पत्ते लिए हैं, 2 मोटी इलायची है, थोड़ी सी अदरक है, उसको हमने घिया कस कर लिया है और यहाँ पे हमने 2 अजवाइन के पत्ते लिए हैं, ये ऑप्शनल हैं, और 1 नींबू। 2 मनक्के लिए हैं, थोड़ी सी दालचीनी है, 3 लौंग और 5 से 6 दाने काली मिर्च के। 2 कप काढ़ा बनाने के लिए हम इसमें 4 कप पानी डालेंगे। पहले पानी को गर्म होने देंगे। अब पानी गर्म हो गया है, अब हम इसमें सामान डालेंगे। पहले डाल देंगे इसमें गिलोय, तुलसी के पत्ते, अदरक, अब डाल देंगे अदरक, अब डाल देंगे अजवाइन के पत्ते, मनक्के को थोड़ा सा ब्रेक करके डाल देंगे, मोटी इलायची को थोड़ा सा ब्रेक कर लेंगे, लौंग भी डाल देंगे इसमें और काली मिर्च, और डाल देंगे दालचीनी। ये 4 कप पानी है, ये जब तक 2 कप पानी नहीं रह जाएगा हम तब तक इसे उबालेंगे। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, काढ़ा हमारा तैयार है। अब हम इसे छान लेंगे। काढ़ा जो है हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसमें नींबू निचोड़ेंगे। तो आपने देखा कि हमारा काढ़ा जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको कोरोना है तो आप इसे दिन में सिर्फ 2 बार ही पिए, और अगर आपको कोरोना नहीं है तो आप इसे सिर्फ दिन में 1 ही बार पिए। इतनी गर्मी में अगर आप इतनी गर्म चीज़ों का सेवन करेंगे तो हो सकता है आपका बीपी या शुगर का लेवल बढ़ जाए या घट जाए, तो इसलिए आपको ध्यान से ही काढ़ा पीना है। अब हम आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।